हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूँ सी श्रुति गोयल एंड वेलकम टू करुण प्रोफेशनल एकेडमी। वी आर डूइंग चैप्टर 10 कंपनीज अकाउंट ऑफ सीए फाउंडेशन अकाउंट्स। एंड इन द लास्ट लेक्चर वी हैव डन यूनिट 1 अबाउट इंट्रोडक्शन ऑफ द कंपनी, हाउ कंपनी इज डिफरेंट फ्रॉम अदर बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन लाइक पार्टनरशिप एंड प्रोप्राइटरशिप एज वेल एज फीचर्स एंड टाइप्स ऑफ द कंपनी। नेक्स्ट टॉपिक इन यूनिट 1 इज फाइनेंशियल स्टेटमेंट, बट द टॉपिक ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट वी विल डू आफ्टर डूइंग यूनिट 2 ऑफ चैप्टर 10, बिकॉज वंस यू नो अबाउट शेयर कैपिटल, शेयर इश्यूज, देन इट विल बी ईजियर फॉर यू टू अंडरस्टैंड द बैलेंस शीट एंड इनकम स्टेटमेंट ऑफ कंपनी। सो लेट्स स्टार्ट विद यूनिट 2, इशू, फॉरफिचर एंड री इशू ऑफ शेयर। वी हैव टू नो वॉट इज शेयर कैपिटल। For this, we will start with the registration procedure of a company, that how a company come into existence and how it proceeds to issue its share capital. What is share capital? You know, ki company is having lots of owners, lots of members invest in the capital of company. This is capital of the company being contributed by lots of people, and so share of a company is divided into lots of, so capital of a company is divided into lots of shares, a number of shares. And because it is divided, so it is called share capital. And owners are called shareholders. Actually, share capital holders. Capital holders in shares. So company's capital is divided into lots of number, into lots of shares, and held by different persons who are called members or owners or shareholders. So capital of a company is called share capital, holder of that capital is called shareholder, and the certificate given to the holder of the capital are shares, called share certificates or shares. So how these shares come into existence, what is the procedure? Once a person decides to form a company, it has to get incorporated and registered under Companies Act 2013. And once a company get registered, it has to issue shares, because by issuing the shares, company will get capital to do business. So what is the procedure of issue of shares? How to issue shares? Firstly, company invite applications from the person who want to share purchase. Company issue advertisement that we are selling capital of the company, we are inviting you to invest in the share of the company. If you are interested, please tell us this number of share for this price. So this is inviting the application. Now after invitation of the company, people who are interested, public, submit application with money. With application money. Suppose company want to issue 1 lakh shares of 10 each. 10 rupees is nominal value or face value of the share. Now company invited the application for 1 lakh share of 10 each, that we want to invest you public in company shares, and we are issuing 1 lakh share of 10 is, matlab total capital they will get is 10 lakh. Now suppose public submit application, public is interested only to buy 90,000 share of 10 each.
10,000 is not applied. Only 90 application received for 90,000 shares. So this is called subscribed capital. This is called issued capital. Number of shares for which company has invited application are issued share capital. And number of shares for which public has admitted the application, public has shown the interest, are called subscribed capital. Now, once application is received, company will allot shares to public. At this point of time, when company allot the share to the public, public or buyer becomes members of company. ठीक है? Till the date public is not allotted the share of the company, public will not become member or shareholder of the company. केवल application दे देने से public will not become the member of the company. Once company accepted their application and in lieu of application allot the shares to the public, then only public become shareholder or member of the company. Now this money is 10 rupees is divided into 4 or 3 parts. Suppose 10 each may, public is supposed to pay rupees 3 during the time of application, 2 rupees at the time of allotment, and 5 rupees at a later when company will call for rest of 5 rupees. Now public will pay 90,000 into 3 during the time of application and 90,000 into 2 into the allotment time, and 5 rupees is remaining that public will pay when they will be called by the company to pay rest of 5 rupees. Why company demands application money? Because अगर ऐसा होगा कि company application money demand नहीं करेगी तो जो भी application है कोई भी दे देगा, no one will be serious, but when they have to pay rupees then only serious members will apply for the shares and rest non-serious persons, non-serious participants will not apply. And सिर्फ apply करने से member नहीं बनते, when company accept the application and do allotment to the public, then only they become member of the company. So now suppose allotted shares allotted and 90,000 into 3 in application and 90,000 into 2 in the allotment has been paid by the public. Now company has called further rupees 5. Called 5 rupees. Suppose not yet called. Company has not yet called rupees 5. Then issued capital is 1 lakh into 10. Out of this, how much is subscribed? Subscribed capital is 1 lakh into 90,000 into 10. But out of this, how much has company called? For how much money company has demanded? So that is called up capital, 90,000 into 5. Called up capital is 90,000, and paid up capital, how much public has paid? Paid up capital is also 90,000, is 5. Till the date company has not called, the amount called up capital will be 5 rupees ke rate se only, and paid up capital will be 90,000 into 5. Jitna public ne pay kar diya hai, jitna members have paid. Now next step is, suppose at a later time company called at the rate of 5, remaining money company has called. Ab kya hota hai? Paid, someone has paid and someone has not paid. 80,000 shareholders jo hai wo paid into 5 ke hisab se 4 lakh rupees has been paid by the public 80,000 shares ke liye. Now Mr. A and Mr. B, Mr. A
was having 8,000 shares and Mr. B having 2,000 shares and they have not paid the call money into 5. Total 50,000 has not been paid. So now how much will be called up money? Called up capital कितना हो गया? Company ने पूरी capital call कर ली 5 rupees को मिला के 90,000 into 5. But out of this paid up is 90,000, 80,000 into 10 and 90,000 in 10,000 into 5 because 80,000 ने पूरे 10 rupees दे दिए and 90,000 ने केवल 10,000 ने केवल 5 rupees दे. Mr. A and Mr. B are having 10,000 shares. They have paid only 5 rupees. So total paid up capital is 8,50,000. And unpaid capital is 10,000 into 5. That is 50,000. This money has been called but not paid. Called but not paid. Name given to this type of money that has been called but not paid is call in arrears because we have called the money but members have not paid. Suppose there is a person, Mr. C, having 5,000 share, has paid the call money also in the time of allotment. 25,000, jab allotment ho raha tha yahan pe, when company has allotted the shares, then only 2 rupees allotment ke and 5 rupees call ke. Mr. C, total 7 rupees pay kar diye, 5,000 into 7. 35,000. He is supposed to pay 10,000 only, but he has paid 25,000. So the extra he has paid 25,000 of call money is called call in advance. So here you understood the concept of issued capital. Issued capital kya hota hai? For which company has invited the application. नेक्स्ट इज सब्सक्राइब्ड कैपिटल. सब्सक्राइब्ड कैपिटल क्या होता है? जिसके लिए पब्लिक ने एप्लीकेशन सेंड किया. एंड थर्ड कॉल्ड अप कैपिटल. कॉल्ड अप कैपिटल इज जितने कंपनी ने रुपीस डिमांड किए. द मनी कंपनी हैज डिमांडेड फ्रॉम द कैपिटल इज कॉल्ड अप कैपिटल. फोर्थ पेड अप कैपिटल. पेड अप कैपिटल इज द मनी दैट public has paid, but all these are based on nominal value of the shares. And now five number is call in arrears या unpaid capital which company has demanded but members have not paid. And six number call in advance. The money members have paid without calling by the company. All this will be recorded at nominal value. I am saying repeatedly nominal value or face value. What is nominal value? Oblique face value. There is a value of shares jo uska base price hota hai, that will be recorded in the balance sheet. For all record that will be noted. That is face value. और उसके ऊपर जो भी प्राइस हम कस्टमर से चार्ज करते हैं दैट इज प्रीमियम. वो शेयर कैपिटल का पार्ट नहीं होता है. सपोज शेयर की वैल्यू है, फेस वैल्यू या नॉमिनल वैल्यू है 10 रुपीज, बट इशूड एट रुपीज 15, तो जो 5 रुपीज एक्स्ट्रा है दैट विल बी शेयर प्रीमियम. एंड वो शेयर प्रीमियम जो होगा वो शेयर कैपिटल का पार्ट नहीं होगा. दैट विल नॉट फॉर्म पार्ट ऑफ शेयर कैपिटल बट विल फॉर्म पार्ट ऑफ शेयर प्रीमियम. And that will be shown in reserve and surplus. अभी जब हम बैलेंस शीट बनाएंगे तो विल कम टू नो कि रिजर्व एंड सरप्लस क्या होता है, शेयर कैपिटल्स कैसे शो होते हैं इन द बैलेंस शीट. यहाँ पे वन मोर टाइप ऑफ कैपिटल जो आपने नहीं अभी जानी है दैट इज ऑथोराइज्ड और रजिस्टर्ड कैपिटल और नॉमिनल कैपिटल. This is the maximum limit a company can issue. How this is? कि इससे ज्यादा शेयर कैपिटल कंपनी इशू नहीं कर सकती. When company get registered,
तो इनके मेंबर्स जो हैं वो एक एग्रीमेंट साइन करते हैं, एक एग्रीमेंट काइंड ऑफ थिंग होता है जिसे कहते हैं कंपनी की लैंग्वेज में मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन। इसमें एक होता है कैपिटल क्लॉज, जिसमें बताया जाता है हाउ मच कैपिटल कंपनी कैन इशू। यहाँ पे लिखा होता है मैक्सिमम कंपनी कैन इशू 10 लाख शेयर्स ऑफ 10 ईच, तो कंपनी कैन नॉट इशू मोर देन दैट शेयर्स। उसके अलावा मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन में होता है नेम क्लॉज, जिसमें मेंबर्स के नेम होते हैं, और रजिस्टर्ड ऑफिस क्लॉज, जिसमें रजिस्टर्ड ऑफिस कहाँ है वो डिटेल्स होते हैं, ऑब्जेक्ट क्लॉज जो बताते हैं व्हाट इज द ऑब्जेक्टिव ऑफ द कंपनी। इस तरीके से एक एग्रीमेंट होता है मेंबर ऑफ मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन, जिसमें मेंबर्स का साइन होता है, नेम ऑफ द मेंबर्स होते हैं, ऑल द डिटेल्स होते हैं, अलॉन्ग विद दैट कैपिटल क्लॉज होता है जिसमें बताते हैं मैक्सिमम लिमिट ऑफ अ कंपनी फॉर इशूइंग शेयर कैपिटल। उससे ज्यादा शेयर कैपिटल एक कंपनी इशू नहीं कर सकती है, एंड सो दिस इज कॉल्ड ऑथराइज्ड ऑब्लिक नॉमिनल ऑब्लिक रजिस्टर्ड कैपिटल। हमेशा इशूड कैपिटल ऑथराइज्ड कैपिटल के इक्वल या उससे कम होगी, बट उससे ज्यादा नहीं हो सकती है। ये हो गया हमारा टाइप्स ऑफ शेयर कैपिटल्स, कितने कितने बाइफरकेशंस हो सकते हैं शेयर कैपिटल के। अलॉन्ग विद दैट एक और तरीके की कैपिटल होती है कंपनी की, जिसे कहते हैं रिजर्व कैपिटल। अब ये रिजर्व कैपिटल क्या होती है? रिजर्व कैपिटल, व्हाट इज रिजर्व कैपिटल? सपोज कंपनी ने शेयर इशू किए जिसकी नॉमिनल वैल्यू है 10 रुपीज। आउट ऑफ दिस 10 रुपीज एप्लीकेशन में कितनी मनी पे करनी है? 3 रुपीज। अलॉटमेंट के वक्त कितनी मनी पे करनी है? 2 रुपीज। एंड बचे हुए 5 रुपीज को 2 कॉल्स में डिवाइड किया हुआ है, कॉल 1 एंड कॉल 2। कॉल 1 इज रुपीज 3 एंड कॉल 2 इज रुपीज 2। सो इस तरीके से मेंबर्स आर सपोज टू पे मनी टू द कंपनी। नाउ सपोज इफ अ कंपनी हैज कॉल्ड टिल कॉल 1 रुपीज 8, बट नाउ जो कॉल 2 के 2 रुपीज बच गए, दैट कंपनी हैज डिसाइडेड नॉट टू कॉल टिल द टाइम ऑफ लिक्विडेशन। इट विल रिजर्व दैट मनी बिकॉज कंपनी के पास सफिशियंट इन्वेस्टमेंट आ चुकी है। नाउ कंपनी डू नॉट नीड एनी मनी, सो इट डिसाइडेड टू कॉल द 2 रुपीज एट द टाइम ऑफ लिक्विडेशन। दिस मनी कंपनी हैज नॉट कॉल्ड इज कॉल्ड रिजर्व कैपिटल, एज द कंपनी हैज रिजर्व दिस एंड डिसाइडेड नॉट टू कॉल। कंपनी कैन कॉल दिस एट अ लेटर डेट फ्रॉम द मेंबर्स एनी टाइम, इट इज राइट ऑफ द कंपनी। हाउ? बिकॉज लाइबिलिटी ऑफ शेयर होल्डर्स, लाइबिलिटी ऑफ शेयर होल्डर्स इज लिमिटेड टू शेयर इशू प्राइस, मतलब वॉट एवर दे हैड एग्रीड टू पे ड्यूरिंग द टाइम ऑफ शेयर इशू फॉर द इशू ऑफ शेयर्स, टिल दैट प्राइस कंपनीज शेयर होल्डर्स लिमिटेड लाइबिलिटीज आर लिमिटेड। So it is right of the company to call that 2 rupees from the shareholders because they are liable till issue price, and issue price is different from nominal value. Nominal value एक value होती है जिसे face value भी कहा जाता है, nominal value, और face value is a value जिसको company balance sheet में show करना चाहती है, as per बैलेंस शीट, जो कंपनी बैलेंस शीट में शेयर कैपिटल के रूप में शो करना चाहती है एक शेयर के वैल्यू, दैट इज नॉमिनल वैल्यू, बट इश्यू प्राइस उससे ज्यादा हो सकता है। सपोज नॉमिनल वैल्यू 10 रुपीज एंड कंपनी इश्यूड एट ₹15, तो 5 रुपीज हो गया प्रीमियम, बट इश्यू प्राइस इज ₹15, ऑल्दो नॉमिनल वैल्यू और फेस वैल्यू इज ₹10। सो यहाँ पे जो 5 रुपीज प्रीमियम है वहां तक, यानी 15 रुपीज तक शेयर होल्डर्स की लाइबिलिटी लिमिटेड होती है। नाउ कंपनी हैज कॉल्ड फॉर ऑल 13 रुपीज, 2 रुपीज रिमेनिंग एंड रिजर्व कैपिटल, एंड दे हैव टू पे टू द कंपनी इफ कंपनी डिमांड्स, बिकॉज दे हैव लिमिटेड लाइबिलिटी अप टू द इश्यू ऑफ शेयर।
लेकिन 2 की बजाय 3 रुपीज कंपनी कैन नॉट डिमांड बिकॉज देयर लायबिलिटी इज लिमिटेड टिल 15 रुपीज. उसके बाद 1 पैसा भी और अधिक देने के लिए शेयर होल्डर्स आर नॉट लायबल. देयर लायबिलिटी इज लिमिटेड अप टू 15 रुपीज पर शेयर. अब आपको समझ गया नॉमिनल वैल्यू और फेस वैल्यू क्या होती है, जो वैल्यू शेयर कैपिटल की बैलेंस शीट में शो करते हैं. एंड इश्यू प्राइस, द प्राइस कंपनी डिमांड फ्रॉम द पब्लिक फॉर 1 शेयर इज इश्यू प्राइस. अब ये जो प्राइस होता है वो कैश में भी पे किया जा सकता है एंड फॉर कंसिडरेशन अदर देन कैश कंपनी कैन इश्यू शेयर्स फॉर कैश और अदर देन कैश. जब कंपनी पब्लिक को इनवाइट करती है एप्लीकेशन तो वो कैश में ही पे करते हैं. पर जनरली सपोज देयर इज अ वेंडर सेलिंग मशीन एंड कंपनी इज रिक्वायर्ड दैट मशीन बट कंपनी इज नॉट हैविंग मनी एज वेल वेंडर इज इंटरेस्टेड इन बाइंग शेयर ऑफ द कंपनी. तो कंपनी विल इश्यू शेयर टू द वेंडर, गिव शेयर टू द वेंडर फॉर द वैल्यू ऑफ मशीन एंड वेंडर विल गिव मशीन टू द कंपनी रेदर देन कैश. सो सपोज मशीन्स प्राइस इज ₹5 lakh एंड कंपनी हैज गिवन 50,000 shares ऑफ 10 each दैट इज 5 lakh rupees वैल्यू shares टू द वेंडर. नाउ इट इज कॉल्ड shares issued for consideration other than cash. Okay, so a share can be issued for cash or for consideration other than cash. Now next is ki you can have a doubt ki ma'am we do we have opened demat account and we have seen ki hum to just we do share by easily as a application or allotment and all kuch bhi nahi hota hai, we just sell anytime and buy anytime the share of the company. To ye sab jo procedure hota hai we are not required to follow. To correct iske liye humko samajhna padega company ka SEBI oblique stock exchange ये सब टर्म्स आपको समझने पड़ेंगे. एक तरफ कंपनी एंड एक तरफ सेबी एंड स्टॉक एक्सचेंज. शेयर मार्केट जो होता है जहाँ पे शेयर परचेज एंड सेल होते हैं तो वो 2 तरीके के होते हैं, प्राइमरी मार्केट एंड सेकेंडरी मार्केट. ये हो गए टाइप्स ऑफ शेयर मार्केट. इनको रेगुलेट कौन करता है, इनकी रेगुलेटिंग अथॉरिटी इज स्टॉक एक्सचेंज बोर्ड ऑफ इंडिया. स्टॉक एक्सचेंज बोर्ड ऑफ इंडिया दैट इज सेबी, दैट इज स्टॉक एक्सचेंज बोर्ड ऑफ इंडिया रेगुलेट द शेयर मार्केट वेदर प्राइमरी और सेकेंडरी की कोई भी फ्रॉड नहीं हो एंड स्मूथली शेयर मार्केट रन कर सके. तो हम जो अभी तक सीखे कंपनी का शेयर इशू का वो है प्राइमरी मार्केट की बात कर रहे हैं. एंड आप जो डीमैट अकाउंट ओपन करके शेयर में ट्रांजैक्शन करते हैं डायरेक्टली बाय एंड परचेज करते हैं तो दैट इज कॉल्ड सेकेंडरी मार्केट. क्या डिफरेंस होता है, जब फर्स्ट इशू होता है, फर्स्ट आउट ऑफ शेयर जब होता है, फर्स्ट टाइम व्हेन शेयर इज आउट इन द मार्केट, इट इज थ्रू प्राइमरी मार्केट. दिस प्रोसेस जो हमने अभी तक प्रोसेस देखी एप्लीकेशन अलॉटमेंट एंड कॉल वो कैसे होते हैं, थ्रू द इशू ऑफ शेयर्स. वहां पे फर्स्ट टाइम इशू होता है शेयर तब ये प्रोसेस पूरी फॉलो होती है. यहाँ पे डायरेक्टली कंपनी इन्वॉल्व होती है. कंपनी इज इशूअर ऑफ द शेयर एंड पब्लिक इज बायर ऑफ द शेयर. यहाँ पे ये पूरी प्रोसेस कहलाती है जिसे हम कहते हैं प्राइमरी इशू ऑफ द शेयर. अब एक बार जब ये मार्केट में आ गया, व्हेन शेयर इज बॉर्न इन द मार्केट, अब यहाँ पे इसका शेयर का जन्म हो चुका है. शेयर का जन्म कहाँ होता है, प्राइमरी मार्केट में. नाउ व्हेन शेयर इज बॉर्न इट गोज टू द सेकेंडरी मार्केट फ्रॉम द
this buyer, now this buyer who has bought that share from the for the first time from the company, it will send the share to the secondary market. Now this will sell to some person, someone will buy, and this endless cycle of buy and sell of the share goes on in the secondary market as per the value of company. जो फर्स्ट बायर होते हैं वो सेकेंडरी मार्केट में शेयर को सेल करता है. कंपनी कहाँ सेल करती है शेयर को? कंपनी कहाँ इशू करती है शेयर को? पब्लिक को, इन द प्राइमरी मार्केट. एंड एक बार जब वो प्राइमरी मार्केट में जन्म ले चुका होता है, दैट गोज टू द सेकेंडरी मार्केट टू इंक्रीज इट वैल्यू टू रन इन द मार्केट. तो तब जाके वो आपके डीमैट अकाउंट के थ्रू आपके पास आते हैं, आप सेल एंड परचेज करते हैं. दिन में लाखों बार ट्रेडिंग होती है, ना तो वो शेयर कंपनी के पास वापस पहुंचते हैं और ना वो आपके पास कंपनी के पास से आए होते हैं. कोई मीडिएटर्स होते हैं बीच में आपके हमारे जैसे, जो सेल और बाय करते रहते हैं बार बार, ना तो वो एंडलेसली एंड में वो कंपनी जब वापस लेती है शेयर को, तो दैट इज कॉल्ड रिडम्पशन ऑफ शेयर. ये तो जस्ट फर्स्ट इशूअर से एक हाथ से दूसरे हाथ में शेयर होते रहते हैं. कंपनी तो केवल एक बार ही इशू करती है, केवल एक बार कंपनी इशू करेगी एंड एक बार वापस लेगी. इन बिटवीन जितने भी ट्रांजैक्शन होते हैं रिगार्डिंग इट शेयर, वो पब्लिक के थ्रू आपस में होते रहते हैं. दैट्स व्हाई इट इज कॉल्ड दैट शेयर्स आर ट्रांसफरेबल. शेयर्स आर इजली ट्रांसफरेबल. कंपनी की कैपिटल ट्रांसफरेबल होती है, अदर देन कंपनी की कैपिटल ट्रांसफरेबल नहीं होती. वो भी प्राइवेट कंपनी हमने देखा है, तो प्राइवेट कंपनी की कैपिटल ट्रांसफरेबल नहीं होती है. तो आप अब कैपिटल्स के बारे में सब कुछ समझ चुके हैं. नाउ वी विल लुक एट द बुक. शेयर कैपिटल के बारे में बताया गया, तो हमने जो थ्योरी पढ़ी है वही यहाँ पे पूरी बुक में भी वही थ्योरीज लिखी हुई हैं. एक बार हम समराइज्ड वे में यहाँ पे देख सकते हैं. शेयर कैपिटल में शेयर क्या कहलाते हैं? जो यूनिट डिवाइडेड ऑफ द कैपिटल ऑफ द कंपनी इज कॉल्ड शेयर कैपिटल, जो कि डिफरेंट प्राइस में इशू होता है, फेस वैल्यू से जो भी ज्यादा है दैट इज कॉल्ड शेयर प्रीमियम. एंड उसके बाद ऑथोराइज शेयर कैपिटल क्या होती है, और नॉमिनल कैपिटल मैक्सिमम लिमिट जहां तक कंपनी शेयर इशू कर सकती है. इशूड कैपिटल फॉर कैश एंड कंसिडरेशन अदर देन कैश. प्रमोटर ऑफ द कंपनी कौन होते हैं? पर्सन हु स्टार्ट द कंपनी इज कॉल्ड प्रमोटर ऑफ द कंपनी. जो कंपनी के स्टार्टिंग में पूरी हेल्प करते दैट आर प्रमोटर्स ऑफ द कंपनी. इशूड शेयर कैपिटल मीन्स जितनी कंपनी ने इन्वाइट किया एप्लीकेशन. सब्सक्राइब जितना कंपनी ने एक्सेप्ट किया है, ठीक है. और ऑथोराइज कैपिटल में से जो नहीं इशू किया दैट इज कॉल्ड अन इशूड कैपिटल एंड दैट इज नॉट शोन इन द बैलेंस शीट. कॉल्ड अप शेयर कैपिटल आउट ऑफ जो भी एप्लीकेशन रिसीव है उसमें से कंपनी ने जितने पैसे डिमांड किए दैट इज कॉल्ड अप. पेड अप डिमांडेड में से जो कंपनी जो पब्लिक ने पे कर दिया दैट इज पेड अप एंड जो नहीं पे किया वो अनपेड. कंपनी ने जितने पैसे डिमांड किए दैट इज कॉल्ड अप कैपिटल और जो नहीं डिमांड किए जो बच गए दैट इज अनकॉल्ड कैपिटल. एंड कॉल इन एडवांस एंड कॉल इन एरियर्स यू नो एंड रिजर्व कैपिटल ऑल्सो यू नो. जो कंपनी ने डिसाइड किया कि कंपनी इज नॉट गोइंग टू कॉल दैट मनी वो होती है रिजर्व कैपिटल. यहाँ पे देखिए ऑथोराइज्ड कैपिटल इज इशूड प्लस अनइशूड. सब्सक्राइब्ड कैपिटल कैन बी इक्वल टू और ग्रेटर देन और लेस देन इशूड कैपिटल. कैसे वो हम आगे देखेंगे. अगर कंपनी ने इशू किए शेयर्स 100,000 एंड पब्लिक ने अप्लाई कर दिया 400,000 शेयर्स के लिए, तो सब्सक्राइब कैपिटल इज मोर देन इशूड कैपिटल. एंड पब्लिक ने इन एप्लीकेशन भेजा केवल 90,000 शेयर के लिए, तो सब्सक्राइब कैपिटल इज लेस देन इशूड कैपिटल. एंड कॉल्ड अप कैपिटल मीन्स पेड अप प्लस कॉल इन एरियर्स माइनस कॉल इन एडवांस. पेड अप मतलब जो भी वी हैव रिसीव्ड फ्रॉम द पब्लिक, एरियर्स दैट नॉट रिसीव्ड बट कॉल्ड एंड कॉल इन एडवांस रिसीव्ड इन एडवांस, ये सब प्लस माइनस करके बनता है कॉल्ड अप कैपिटल. नाउ इलस्ट्रेशन 1 जो है We will do balance sheet. Balance sheet का format जब हम समझ जाएंगे then only we will do illustration 1. Before that there is no sense of doing illustration 1. पहले हम balance sheet का पूरा format समझेंगे. After that only we will do illustration 1. अब आगे बढ़ते हैं. Class of shares, ये type of shares जो लिखा हुआ है that is also called class of shares. और क्लास ऑफ शेयर कैपिटल ऑफ अ कंपनी.
कितने तरीके के शेयर्स होते हैं, दो तरीके के, इक्विटी शेयर एंड प्रेफरेंस शेयर। सो वी विल स्टार्ट विथ प्रेफरेंस शेयर्स। व्हाट इज द बेसिक डिफरेंस बिटवीन प्रेफरेंस शेयर एंड इक्विटी शेयर इज, बेसिक डिफरेंस ये है कि इक्विटी, जो इक्विटी शेयर्स होते हैं उनमें हाई रिस्क एंड हाई गेन होता है। इक्विटी शेयर में हाई रिस्क एंड हाई गेन, एंड प्रेफरेंस शेयर्स में लो रिस्क लो गेन। व्हेन यू विल सी एनी अबाउट एनी प्रेफरेंस शेयर, यू विल से इट इज रिटन लाइक 10% प्रेफरेंस शेयर्स। वॉट इज द मीनिंग ऑफ 10% प्रेफरेंस शेयर? डिविडेंड ऑफ प्रेफरेंस शेयर होल्डर इज फिक्स्ड, दे विल रिसीव अ डिविडेंड ऑफ 10% ऑफ शेयर कैपिटल। अब वॉट इज डिविडेंड? देखो कंपनी कंपनीज को जो भी प्रॉफिट होता है वो प्रॉफिट वो किनको डिस्ट्रीब्यूट करती है? डिस्ट्रीब्यूटेड टू इट्स ओनर्स। तो जो भी डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है ओनर्स को आउट ऑफ प्रॉफिट ऑफ द कंपनी, दैट इज कॉल्ड डिविडेंड। सो प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूटेड टू द ओनर्स ऑफ द कंपनी आर कॉल्ड डिविडेंड। ये हमेशा याद रखेंगे, प्रॉफिट इज दैट, डिविडेंड इज दैट पार्ट ऑफ प्रॉफिट ऑफ द कंपनी दैट इज डिस्ट्रीब्यूटेड टू इट्स ओनर्स। तो जो प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स है दैट विल ऑलवेज, दे विल ऑलवेज रिसीव 10% ऑफ शेयर कैपिटल एज डिविडेंड। सपोज प्रेफरेंस शेयर है 50,000, प्रेफरेंस शेयर ऑफ 10 ईच दैट इज 5 लाख, एंड दे विल रिसीव द डिविडेंड ऑफ 10%। सो दे विल ऑलवेज रिसीव अ डिविडेंड ऑफ 50,000, ना उससे कम ना उससे ज्यादा। चाहे कितना भी प्रॉफिट हो, 1 करोड़ का भी प्रॉफिट हो, 1,00,000 रुपए का भी प्रॉफिट हो, दे विल रिसीव 50,000 एज डिविडेंड। बट इक्विटी शेयर्स के लिए वो 0% भी हो सकते हैं और 0% से कितना परसेंट भी हो सकता है। सपोज इक्विटी शेयर कैपिटल इज ऑल्सो ऑफ 5 लाख, किसी साल कम प्रॉफिट हुआ तो दे विल रिसीव डिविडेंड ऑफ 0 रुपीज। बट अगर किसी साल बहुत ज्यादा प्रॉफिट है, इन क्रोर्स 2 करोड़ 3 करोड़ प्रॉफिट है, तो दे विल रिसीव 5 लाख इंटू, दे माइट रिसीव इंटू 200%, दैट इज 1 लाख इवन एज डिविडेंड। तो दिस इज द बेनिफिट, हाई रिस्क एंड हाई गेन। बट इन प्रेफरेंस शेयर कैपिटल फिक्स होता है डिविडेंड ओनली दैट विल रिसीव, और उसमें भी उनको प्रेफरेंस मिलती है। जब तक प्रेफरेंस शेयर होल्डर को डिविडेंड नहीं मिल जाए, इक्विटी शेयर होल्डर को नहीं मिलेगा। दिस प्रेफरेंस इज गिवन टू प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स। किन किन चीजों में प्रेफरेंस मिलती है? प्रेफरेंस इन डिविडेंड रिसीविंग और रिडेम्पशन में भी प्रेफरेंस मिलती है। रिडेम्पशन क्या होता है? जब अगर कंपनी को अब इन्वेस्टमेंट की जरूरत नहीं है एंड कंपनी को शेयर कैपिटल रिटर्न करनी है शेयर होल्डर को, ओरिजिनल शेयर होल्डर को, जब कंपनी वो शेयर को का एग्जिस्टेंस खत्म करना चाहती है, मार्केट से हटाना चाहती है वो शेयर, तो वो रिडीम कर लेगी, अपने शेयर वापस ले लेगी और जो भी होल्डर ऑफ द शेयर है उसको पैसा दे देगी। तो जब तक प्रेफरेंस शेयर होल्डर रिडीम नहीं करे, कंपनी इक्विटी शेयर्स को रिडीम नहीं कर सकती है। कंपनी कैन नॉट बाय फ्रॉम द मार्केट इक्विटी शेयर्स बिफोर बाइंग प्रेफरेंस शेयर्स। तो डिविडेंड नहीं दे सकते इक्विटी शेयर होल्डर्स को प्रेफरेंस शेयर होल्डर के बिना, पैसे वापस नहीं दे सकते विदाउट गिविंग प्रेफरेंस शेयर, एंड दे ऑल्सो रिसीव द प्रेफरेंस एट द टाइम ऑफ लिक्विडेशन और वाइंडिंग अप। जब कंपनी वाइंड अप होती है, वाइंड अप मतलब अब कंपनी खत्म हो रही, कंपनी क्लोज हो रही है, उस टाइम भी पहले प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स के सारे ड्यूज सारे पेमेंट्स क्लियर किए जाएंगे, देन ओनली अगर कुछ बचता है तो इक्विटी शेयर होल्डर विल रिसीव द मनी। तो इन तीनों चीजों में हु इज गिवन प्रेफरेंस? प्रेफरेंस शेयर होल्डर, दे विल रिसीव डिविडेंड फर्स्ट, दे विल रिसीव मनी, दे शेयर विल गेट रिडीम्ड फर्स्ट, एंड ऑल्सो लिक्विडेशन के समय उनके ड्यूज पहले क्लियर होंगे। सो इन दिस थिंग्स दे गेट प्रेफरेंस, इसलिए उनका रिस्क कम होता है लेकिन लिमिटेड मिलता है उन्हें। इवन कैपिटल में भी, कैपिटल जो भी अब ओनर्स की है तो प्रेफरेंस शेयर विल गेट लिमिटेड कैपिटल, जितना उन्होंने इन्वेस्ट किया उसके अकॉर्डिंग। लेकिन इक्विटी शेयर होल्डर्स जो कुछ भी बाद में बचता है, कम भी बच रहा है तो भी एंड ज्यादा भी, वॉट एवर इज रिमेनिंग इज देयर। सो इफ कंपनी इज इन प्रॉफिट तो उसका ज्यादा बेनिफिट इक्विटी शेयर होल्डर्स को मिलेगा और कम बेनिफिट प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स को। एट द टाइम अगर कंपनी लॉस में है तो वो लॉस भी इक्विटी शेयर होल्डर्स को ज्यादा सफर करना पड़ेगा प्रेफरेंस शेयर को
को कम लॉस सफर करना पड़ेगा, इट्स दैट इज वाई ये प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स कहलाते हैं। उसके अलावा नुकसान क्या है, दे डोंट हैव वोटिंग राइट्स। कंपनीज की जो मीटिंग होती है मेंबर्स की या ओनर्स की मीटिंग होती है, दे कैन अटेंड दैट मीटिंग, दे कैन सिट इन दैट मीटिंग, बट उनको वोटिंग राइट्स नहीं होते, उनको डिसीजन मेकिंग पावर नहीं होता। प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स डू नॉट हैव डिसीजन मेकिंग पावर, दिस इज द डिफरेंस बिटवीन प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स एंड इक्विटी शेयर होल्डर। इक्विटी शेयर्स का एक ही टाइप होता है इक्विटी शेयर, लेकिन प्रेफरेंस शेयर के डिफरेंट टाइप्स होते हैं, दैट वी विल सी। टाइप्स ऑफ शेयर, शेयर्स इश्यूड बाय अ कंपनी कैन बी डिवाइडेड इनटू फॉलोइंग कैटेगरीज, फर्स्ट इज प्रेफरेंस शेयर एंड सेकेंड इज यस इक्विटी शेयर। सो प्रेफरेंस शेयर अकॉर्डिंग टू सेक्शन 43, ये सेक्शंस यू आर नॉट सपोज टू रिमेंबर। अगर आपकी मेमोरी पावर बहुत अच्छी है एंड लोड कम लग रहा है, याद करने का मन है, तब सिर्फ केवल आप याद करेंगे। और अगर आपको ऐसे वन लाइनर्स पॉइंटर्स कुछ हैं तो याद करने, उनका सबसे बेस्ट ऑप्शन मैं आपको बता रही हूँ, एक पेपर लीजिए पर्टिकुलर एक सब्जेक्ट के लिए, एक या दो पेपर, नॉट मोर देन दैट। उसमें ये जो कोई सेक्शन है, कोई डेफिनेशन है, इस टाइप की चीज़ें आप रिकॉर्ड कर लीजिए, एक पेज दो पेज मैक्सिमम, और उसे रोज देखिए, तो आपके कब आपको बहुत अच्छे से याद हो जाएंगे आपको पता भी नहीं चलेगा, दैट विल बी फिट इन योर मेमोरीज। बट एट सी ए फाउंडेशन लेवल बिलीव मी यू आर नॉट सपोज टू राइट द सेक्शन, फिर भी आपको बहुत ज़्यादा पढ़ने का मन है, टाइम है, सब कुछ अच्छा है, अच्छे से चल रहा है, तो इस तरीके से पेपर में सब लिख लीजिए एंड रोज देखिए, धीरे धीरे याद हो जाएगा। एंड देन अगर वो पर्टिकुलर क्वेश्चन आता है तो यू कैन राइट, और पास्ट ईयर पेपर्स ट्रेंड देख के आपको लगता है कोई क्वेश्चन रिपीटेडली पूछा जा रहा है, प्रोबेबिलिटी है एग्जाम में आने की, तो उस पर्टिकुलर के डेफिनेशन और सेक्शन को आप याद कर सकते हैं। सभी के सेक्शन एंड डेफिनेशन याद करने के साथ साथ आप कंफ्यूज होंगे, तो दैट इज नॉट रिक्वायर्ड। और कभी भी कोशिश ये रहेगी आपकी कि भले ही ना लिखें पर गलत ना लिखें, थोड़ा भी कंफ्यूजन है तो वो सेक्शन का नाम कोट ना करें, अदरवाइज वो ब्लंडर हो जाता है। सो प्रेफरेंस शेयर अकॉर्डिंग टू सेक्शन 43 ऑफ कंपनीज एक्ट, उसकी बजाय यहाँ पे केवल लिख दें अकॉर्डिंग टू द कंपनीज एक्ट 2013, दैट विल बी सफिशियंट। पर्सन होल्डिंग प्रेफरेंस शेयर्स कॉल्ड प्रेफरेंस शेयर होल्डर आर अश्योर्ड ऑफ अ प्रेफरेंशियल डिविडेंड। प्रेफरेंशियल डिविडेंड मतलब इक्विटी शेयर होल्डर से पहले एट अ फिक्स्ड रेट, जो कि 10% प्रेफरेंस शेयर होल्डर लिखा है, 9% लिखा है, तो दैट इज रेट इज फिक्स्ड, उनके नाम उनका वही नाम होता है, वही उनकी फिक्स्ड रेट ऑफ डिविडेंड होती है। ड्यूरिंग द लाइफ ऑफ द कंपनी दे ऑल्सो कैरी अ प्रेफरेंस राइट ओवर अदर शेयर होल्डर, मतलब इक्विटी शेयर होल्डर के पहले एक राइट होता है टू बी फर्स्ट पेड इन केस ऑफ वाइंडिंग ऑफ द कंपनी, दे एंजॉय प्रेफरेंशियल राइट इन द मैटर ऑफ पेमेंट ऑफ डिविडेंड एंड रीपेमेंट ऑफ कैपिटल, उन्हें पहले दिया जाएगा बाद में दूसरे शेयर होल्डर को दिया जाएगा, ठीक है। जनरली होल्डर ऑफ दिस शेयर्स डू नॉट गेट वोटिंग राइट, ये इनका नेगेटिव है। कंपनीज यूज दिस मॉडल ऑफ फाइनेंसिंग एज इट इज चीपर देन रेजिंग डेप्ट। अगर थर्ड ऑप्शन क्या होता है कंपनी को कैपिटल रेज करने का, डेप्ट ले लो। अब डेप्ट किस तरीके से होता है, डेबेंचर्स लाइक शेयर्स है ना, वैसे ही डेबेंचर्स, बट जो डेबेंचर होल्ड करता है वो कंपनी का ओनर नहीं होता बल्कि लेंडर होता है, वो कंपनी को लोन देते हैं, कंपनी के ओनर नहीं बनते। उसके अलावा बैंक लोन, तो इनमें और ज़्यादा कम रिस्क होता है, कंपनी के लिए हाई रिस्क होता है, गिवर के लिए लो रिस्क होता है, इसलिए कंपनी इक्विटी शेयर के जितना अगर कॉस्टली नहीं पे करना चाहती है बट लोन भी नहीं लेना चाहती, तो बेस्ट ऑप्शन इज इशूइंग प्रेफरेंस शेयर। डिविडेंड इज जनरली क्यूमुलेटिव इन नेचर। अब ये क्यूमुलेटिव क्या होता है, सपोज कंपनी को इस साल कम प्रॉफिट हो रहा है, ओनली 1 lakh इज प्रॉफिट एंड कंपनी डोंट वॉन्ट टू डिस्ट्रीब्यूट द डिविडेंड, तो व्हाट कैन कंपनी से कि आपका 10% है ना हम इस साल नहीं देंगे, फर्स्ट ईयर में नहीं दिया, सेकेंड ईयर में 10% नहीं दिया, थर्ड ईयर में अब कंपनी को प्रॉफिट हो गया 1 crore, तो थर्ड ईयर में कंपनी क्या करेगी, फर्स्ट ईयर का भी 10% देगी, सेकेंड ईयर का भी 10% देंगी एंड थर्ड ईयर का भी 10% देगी, टोटल 30%, तो ये क्यूमुलेट होता गया, ये एग्रीगेट होता गया, और जिस साल ज़्यादा प्रॉफिट है कंपनी विल गिव दैट मनी, दैट डिविडेंड मनी टू द शेयर होल्डर्स। ये फैसिलिटी डेप्ट में नहीं होती, कंपनी को उस साल का इंटरेस्ट उसी साल पे करना पड़ता है, दैट कैन नॉट बी क्यूमुलेटेड। तो ये एग्रीगेट करने की फैसिलिटी जो होती है वो प्रेफरेंस शेयर में होती है, जिसको बोलते हैं क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस शेयर्स,
बिकॉज उनके डिविडेंड को उसी साल ना पे करके नेक्स्ट ईयर के लिए एग्रीगेट करते हुए लास्ट में क्यूमुलेट करके वी कैन पे जिस ईयर में ज्यादा प्रॉफिट होता है उस ईयर में. सो दिस आर कॉल्ड क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस ईयर. और जिसमें ये फैसिलिटी नहीं होती है, उस साल प्रॉफिट है तो डिविडेंड दिया, नहीं प्रॉफिट है तो नहीं दिया, बिकॉज कंपनी इज नॉट ऑबलाइज्ड. कंपनी इज नॉट ऑबलाइज्ड. उस साल जीरो प्रॉफिट है अगर तो कंपनी इज नॉट रिक्वायर्ड टू पे द प्रेफरेंस डिविडेंड. डेब्ट पे इंटरेस्ट तो कंपनी को हमेशा पे करना ही पड़ेगा. कंपनी हैज ऑब्लिगेशन टू पे द इंटरेस्ट ऑन द लोन. लेकिन डिविडेंड जब प्रॉफिट है तभी देगी, वरना नहीं. तो नॉन क्यूमुलेटिव है, तो जिस साल प्रॉफिट है उस साल दिए, जिस साल प्रॉफिट है उस साल नहीं दिए. तो इस तरीके से नुकसान हो जाता है प्रेफरेंस ईयर होल्डर्स का. इसलिए कंपनी क्यूमुलेटिव वाला ऑफर देती है कि एक साल हमारा प्रॉफिट नहीं भी हुआ तो नेक्स्ट ईयर में जब हमें प्रॉफिट होगा वी विल गिव द डिविडेंड टू यू. बट नॉन क्यूमुलेटिव में जिस साल दिया दिया, नहीं दिया तो वो कैरी फॉरवर्ड नहीं होते हैं. क्यूमुलेटिव इन नेचर नीड नॉट बी पेड एवरी ईयर इन केस ऑफ डेफिशिएंसी ऑफ प्रॉफिट. द कंपनीज एक्ट 2013 प्रोहिबिट द इशू ऑफ एनी प्रेफरेंस ईयर विच इज इररिडीमेबल. रिडीम करने का क्या मतलब होता है? वापस पैसे देना, कैपिटल रिडीम करना. रिडीम करना क्या होता है? बाय बैक ऑफ शेयर्स फ्रॉम द पब्लिक. नाउ कंपनी पब्लिक से शेयर वापस ले लेगी और मार्केट में वो शेयर नहीं रहेंगे. देखो, एक पर्सन से दूसरे पर्सन को ट्रांसफर होना, शेयर्स का एक पर्सन से दूसरे पर्सन को ट्रांसफर होना मार्केट में इज नॉट रिडम्पशन. वो जस्ट शेयर खेल रहे होते हैं पब्लिक. बट वेन कंपनी टेक बैक शेयर तो वो मार्केट में खत्म हो जाता है. अब कोई भी एक दूसरे से बाय नहीं कर सकता. कंपनी जब इशू करती है शेयर को तो वो शेयर मार्केट में आता है. एंड जब कंपनी रिडीम कर लेती है तो वो मार्केट से चला जाता है और मार्केट में अब नहीं रहता. तो रिडीम करना इज जस्ट अपोजिट ऑफ इशूइंग ऑफ शेयर्स. तो रिडीम मतलब जैसे शेयर कभी मार्केट में है ही नहीं. नाउ नो मोर एग्जिस्टेंस. लास्ट में जो शेयर जिसके पास होगा ड्यूरिंग द टाइम ऑफ रिडम्पशन, उससे कंपनी वो शेयर को वापस ले लेंगे और शेयर का एग्जिस्टेंस खत्म हो जाएगा. जबकि नॉर्मली मार्केट में जब एक पर्सन से दूसरे पर्सन के पास शेयर जाता है तो वो शेयर एग्जिस्ट करता है मार्केट में किसी और पर्सन के पास. जो सेल कर दिया उससे चले जाते हैं बायर के पास. पर जिस दिन रिडीम हो गया अब वो मार्केट में शेयर नहीं होगा, कोई भी उसको बाय या परचेज नहीं कर पाएगा. दैट इज द डिफरेंस बिटवीन रिडेम्पशन एंड नॉर्मल बाय एंड सेल बिटवीन द पब्लिक एंड बाइंग बैक बाय द कंपनी. बाय बैक नो मोर इन मार्केट. तो प्रेफरेंस शेयर जो है वो इररिडीमेबल इशू नहीं कर सकती. क्यों? क्योंकि प्रेफरेंस शेयर होल्डर में, प्रेफरेंस शेयर में वो पब्लिक इन्वेस्ट करती है जो कम रिस्क लेना चाहती है. और कंपनी अगर रिडीम ही नहीं करेगी तो उनको कभी भी अपना पैसा वापस नहीं मिलेगा. इसलिए मैक्सिमम 20 ईयर्स के लिए इशू कर सकती है पब्लिक शेयर कंपनी. और 20 ईयर के अंदर उन्हें वो बायबैक करना पड़ेगा, रिडीम करना पड़ेगा. मोर देन 20 ईयर्स के शेयर्स जो इशू होते हैं वो इररिडीमेबल हो जाते हैं. सो कंपनी मैक्सिमम 20 ईयर्स के लिए एक बार इशू कर सकती है, भले वो फिर से इशू कर दे, लेकिन एक बार जो इशू हुआ है वो विद इन 20 ईयर्स आपको मार्केट से बायबैक करना पड़ेगा. प्रेफरेंस शेयर्स आर क्यूमुलेटिव एंड नॉन पार्टिसिपेटिंग. नॉन पार्टिसिपेटिंग मतलब नो डिसीजन मेकिंग पावर अनलेस एक्सप्रेसली स्टेटेड अदरवाइज. अगर कुछ भी अदरवाइज स्टेटेड नहीं है तो क्यूमुलेटिव होगा, वोटिंग राइट नहीं होंगे एंड 20 ईयर्स के अंदर रिडीम हो जाएंगे. अब देखते हैं, अब ये बेसिस देखे उसके बेसिस पे प्रेफरेंस शेयर के टाइप्स है. पहला क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस शेयर, जिसमें शेयर्स का डिविडेंड एग्रीगेट होते जाते और इस साल नहीं भी दे पाए ड्यू टू डेफिशिएंसी ऑफ प्रॉफिट, तो नेक्स्ट ईयर्स में आप एग्रीगेट डिविडेंड पे करेंगे. अक्यूमुलेटिव प्रेफरेंस शेयर इज वन दैट कैरीज द राइट टू फिक्स्ड अमाउंट ऑफ डिविडेंड और डिविडेंड एट अ फिक्स्ड रेट. सच अ डिविडेंड इज पेबल इवन आउट ऑफ फ्यूचर प्रॉफिट इफ करेंट ईयर्स प्रॉफिट आर इनसफिशिएंट. मतलब फ्यूचर प्रॉफिट से भी पे किया जा सकता है, वो एग्रीगेट हो जाते हैं. दिस मीन्स दैट डिविडेंड ऑन द प्रेफरेंस शेयर्स accumulates unless it is paid in full and therefore share are called cumulative preference shares. The arrears of dividend as then shown in the balance sheet is contingent liability. Suppose first year में 10% pay करना था, that is 50,000. तो वो अब company ने नहीं pay किया तो company की liability बन गई, लेकिन वो balance sheet के अंदर की liability नहीं है. Because they are owner और profit नहीं हुआ तो profit से जो share देना है उसको liability नहीं बोल सकते. इसलिए वो कहाँ शो होती है? कंटिंजेंट लायबिलिटी में.
बिलो द बैलेंस शीट, बैलेंस शीट में नीचे में शो होती है, बैलेंस शीट के अंदर टोटल लायबिलिटीज में शो नहीं होती। कंटिंजेंट लायबिलिटी क्या होती है? जो फ्यूचर लायबिलिटीज होती है, फ्यूचर लायबिलिटीज, करंट ईयर की लायबिलिटी नहीं है, फ्यूचर में वो लायबिलिटी अराइज होगी। आज अगर, क्योंकि प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स ओनर हैं एंड ओनर के लिए केवल कैपिटल होती है, लायबिलिटी जैसी कोई भी चीज नहीं होती है। तो आज अगर कंपनी ने प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स को डिविडेंड पे नहीं किया एंड इट हैज डिसाइडेड टू पे इन फ्यूचर, तो उसको हम लायबिलिटी में शो नहीं करेंगे, लेकिन कंपनी को फ्यूचर में पे करना भी है, एक तरीके से लायबिलिटी भी है, इसलिए वो फ्यूचर लायबिलिटी है। सो बिलव द लाइन ऑफ बैलेंस शीट एज एन एज अ कंटिंजेंट लायबिलिटी, प्रेफरेंस शेयर डिविडेंड के एरियर्स को जो इस साल पे नहीं किया बट फ्यूचर में पे करना है, वो शो किया जाएगा एज अ कंटिंजेंट लायबिलिटी। कंटिंजेंट लायबिलिटीज आर फ्यूचर लायबिलिटी, सो दे आर फॉर फ्यूचर, इसलिए करंट ईयर के बैलेंस शीट में पार्ट नहीं बनेंगे, बल्कि नोट्स में शो किया जाएगा कि हाँ हमको नेक्स्ट के नेक्स्ट ईयर में ये पे करना है। इन इंडिया प्रेफरेंस शेयर इज कंसिडर्ड क्यूमुलेटिव अनलेस अदरवाइज स्टेटेड। इन केस डिविडेंड रिमेन्स इन एरियर्स फॉर अ पीरियड ऑफ नॉट लेस देन 2 years, होल्डर ऑफ सच शेयर विल बी एंटाइटल्ड टू टेक पार्ट एंड वोट ऑन एवरी रेजोल्यूशन एंड एवरी मैटर इन द जनरल बॉडी मीटिंग ऑफ द कंपनी। अब फर्स्ट ईयर में नहीं दिया, सेकेंड ईयर में नहीं दिया और थर्ड ईयर में दे दिया, तब तो ठीक है, थर्ड ईयर में भी नहीं दिया, यानी नॉट लेस देन 2 years, 3 years तक अगर क्यूमुलेटिव डिविडेंड नहीं पे किया, तो अब प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स को जो वोटिंग राइट नहीं होते थे, जो डिसीजन मेकिंग पावर नहीं होते थे, वो मिल जाएंगे। क्यों? क्योंकि उनको भी डिविडेंड नहीं मिल रहा है, कोई प्रेफरेंस शेयर होल्डर जैसा फायदा तो हो ही नहीं रहा है, कोई भी बेनिफिट नहीं हो रही। कंपनी उन्हें बोल तो दी प्रेफरेंस शेयर हुआ आप, आपको डिविडेंड मिलेगा हर साल, ये होगा वो होगा, लेकिन सारे वादे अब पूरे नहीं हो पा रहे हैं। तो उनके राइट्स के प्रोटेक्शन के लिए कंपनीज एक्ट में रेगुलेशन है कि अगर 3 साल तक या उससे ज्यादा टाइम तक आपको डिविडेंड नहीं दिया जाता है, घुमाया जा रहा है, तो नाउ इक्विटी शेयर होल्डर की तरह आपको भी डिसीजन मेकिंग पावर होगा, वोटिंग राइट्स होंगे, ठीक है। दिस इज क्यूमुलेटिव। नाउ नॉन क्यूमुलेटिव, अ नॉन क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस शेयर कैरीज विथ इट द राइट टू अ फिक्स्ड अमाउंट ऑफ डिविडेंड। इन केस नो डिविडेंड इज डिक्लेयर्ड इन एनी ईयर ड्यू टू एनी रीजन, राइट टू रिसीव सच डिविडेंड फॉर दैट ईयर एक्सपायर्स। अगर मिल गया तो अच्छी बात, नहीं मिला तो अच्छी बात, इन फ्यूचर के लिए वो एग्रीगेट नहीं होगा। दिस इंप्लाइज दैट होल्डर ऑफ सच शेयर इज नॉट एंटाइटल्ड टू द एरियर्स ऑफ डिविडेंड इन फ्यूचर। ये भी कंपनी का ऑब्लिगेशन नहीं कि हर साल पे करना ही पड़ेगा, जिस साल पे किए वो भी ठीक, नहीं पे किए तो भी ठीक। पार्टिसिपेटिंग प्रेफरेंस नॉट विदस्टैंडिंग द राइट टू अ फिक्स डिविडेंड, दिस कैटेगरी ऑफ प्रेफरेंस शेयर होल्डर, मतलब उनको फिक्स डिविडेंड का राइट होता है, प्रेफरेंसेस होते हैं, उसके बाद भी होल्ड द राइट टू पार्टिसिपेट इन द सरप्लस प्रॉफिट, मतलब उनको फिक्स्ड अमाउंट ऑफ 50,000 डिविडेंड तो मिलेगा ही, लेकिन उसके साथ साथ क्या मिलेगा, अगर ज्यादा प्रॉफिट है तो एक्स्ट्रा बोनस स्प्रेड, बोनस डिविडेंड मिलेगा, एक्स्ट्रा बोनस डिविडेंड उनको रिसीव होगा। मतलब वो उनका फिक्स्ड है वो तो मिलेगा ही, लेकिन ज्यादा प्रॉफिट है तो वो ज्यादा प्रॉफिट में भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं, सरप्लस प्रॉफिट में भी, एनी इफ एनी आफ्टर द इक्विटी शेयर होल्डर हैव बीन पेड डिविडेंड एट अ स्टिप्युलेटेड रेट। मतलब प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स को उनका 50,000 का डिविडेंड मिल गया और उसके बाद इक्विटी शेयर होल्डर को भी जो भी डिविडेंड देना था उन्हें भी रिसीव हो गया, एंड देन ऑल्सो प्रॉफिट इज रिमेनिंग, तो ये रिमेनिंग प्रॉफिट में से जो सरप्लस प्रॉफिट है उससे प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स को सरप्लस प्रॉफिट से और डिविडेंड मिलेगा उनके फिक्स्ड परसेंट से अबव 50,000 से ज्यादा, तो वो सरप्लस में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, दैट आर पार्टिसिपेटिंग प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स। सिमिलरली इन द इवेंट ऑफ वाइंडिंग अप ऑफ द कंपनी, उनकी जो इन्वेस्टेड कैपिटल है वो तो मिलेगी, साथ में कुछ बाद में इक्विटी शेयर होल्डर को देने के बाद बच जाता है, तो वो और अधिक कैपिटल भी वो विड्रॉ कर सकते हैं। सो प्रेफरेंस शेयर होल्डर की क्या खास बात होती है, फिक्स्ड डिविडेंड उनको रिसीव होते हैं एंड फिक्स्ड कैपिटल, लेकिन अगर इस फिक्स्ड से ज्यादा कुछ बचता है इक्विटी शेयर होल्डर को देने के बाद और उस ज्यादा में भी वो पार्टिसिपेट कर पाते हैं, तो दे आर पार्टिसिपेटिंग प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स। नाउ नॉन पार्टिसिपेटिंग, जो ये सब पार्टिसिपेट नहीं कर सकते, फिक्स है उतना ही मिलेगा, तो दे आर पार्टिसिपेटिंग प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स।
a share on which an only fixed rate of dividend is paid every year without any accompanying additional right in the profit and in the surplus on winding up is called non-participating preference shares. Unless otherwise specified, preference share are generally non-participating. Generally, वो non-participating होते हैं, cumulative होते हैं, redeemable होते हैं. वो surplus profit and surplus capital में participate नहीं कर सकते. Redeemable shareholders, preference shares, जो एक fixed time के अंदर company ने decide किया to buy back, that are redeemable. These are shares that company may issue on the condition that company will repay after fixed period or even earlier at company's discretion. Company अपनी मर्जी से earlier period में भी या एक fixed period में उसको redeem कर लेगी, लेकिन वो 20 years से ज़्यादा नहीं हो सकता. The repayment on share is called redemption and governed by section 55 of the Companies Act. Now non-redeemable preference share. The preference shares which do not carry with them agreement regarding redemption are called non-redeemable. According to section 55, no company limited by shares, मतलब जो limited by share वाली company है, जिनमें shareholder की liability limited till share capital issue price है, वो irredeemable preference share और preference share redeemable after expiry of 20 years from the date of issue नहीं कर सकती. लिमिटेड जो कंपनी है, जिन कंपनी के नाम के आगे लिमिटेड लिखा होता है बिकॉज दे आर लिमिटेड बाय शेयर कैपिटल इशू प्राइस, वो 20 ईयर से ज़्यादा या इररिडीमेबल प्रेफरेंस शेयर, 20 ईयर से ज़्यादा टाइम में रिडीम होने वाले या इररिडीमेबल प्रेफरेंस शेयर इशू नहीं कर सकते अकॉर्डिंग टू सेक्शन 55 ऑफ द कंपनी. हाँ, लेकिन जो अनलिमिटेड है और लिमिटेड बाई गारंटी है, if limited by guarantee या unlimited company है तो they can issue irredeemable preference shares. और generally companies limited by shares ही होती हैं, इसलिए कहते हैं अब irredeemable preference share issue नहीं किया जा सकता. 20 years से ज़्यादा के लिए भी redemption हो तो वो भी irredeemable की category में आ जाता है, then that cannot be issued by company limited by shares. ये याद रखेंगे, true and false में पूछ सकता है, this is true for only company limited by shares. लेकिन अगर company unlimited है या limited by guarantee है तो they can also issue irredeemable preference share, but company limited by shares cannot issue irredeemable preference, cannot issue preference share redeemable for more than 20 years. Convertible preference share, जो preference share at a future date after a fixed period, suppose for after 5 years, will have option to convert into equity share, convert into equity shares, so that will be called convertible preference share. This shares gives the right to the holder to get them converted into equity share at their proportion. हो सकता है कि अगर उन्होंने 10 रुपए का शेयर लिया तो only of 5 रुपीज, 50% अमाउंट या 70% अमाउंट, इस तरीके से कोई पर्टिकुलर प्रपोर्शन को वो कन्वर्ट कर सकें, किसमें कन्वर्ट कर सकें, इंटू इक्विटी शेयर, तो देट आर कॉल्ड कन्वर्टेबल. मतलब वो इशू हुए थे एज अ प्रेफरेंस बट रिडीम होंगे या लाइफ लॉन्ग चलेंगे एज इक्विटी शेयर. शुरू में जन्म हुआ था उनका एज अ प्रेफरेंस शेयर बट बाद में कन्वर्टेड इंटू इक्विटी शेयर, तो देट आर कॉल्ड कन्वर्टेबल. और जिनमें ये ऑप्शन नहीं होता है वो नॉन कन्वर्टेबल. वेन द होल्डर ऑफ प्रेफरेंस शेयर हैज नॉट बीन कन्फर्ड द राइट टू गेट हिज होल्डिंग कन्वर्टेड इंटू इक्विटी शेयर, इट इज कॉल्ड non-convertible. And unless otherwise stated, ये generally non-convertible होते हैं. तो so generally non-convertible, non-participating, redeemable और with limited voting, with limited and fixed percentage of shares के साथ होते हैं and cumulative type होते हैं generally unless otherwise stated. Now equity share. Equity share are those share which are not preference share. जो preference share नहीं है वो हो गए equity share. This means that they do not enjoy preferential right in the matter of payment of dividend or repayment of the capital. जिनको ये preferential right नहीं होते वो होते हैं equity shares. The rate of dividend on equity share is not fixed but recommended by board of the directors. जो company का management संभालते हैं वो कहलाते हैं directors. And वो fix करते हैं कि equity shareholder को क्या dividend मिलना है, जबकि preference share का तो issue time पे rate fix है 10%, 9%, 8%, 15%. एंड मे वेरी फ्रॉम ईयर टू ईयर. प्रेफरेंस शेयर होल्डर का जो फिक्स डिविडेंड है वही मिलेगा, लेकिन इक्विटी शेयर होल्डर का वो वेरी कर सकता है फ्रॉम ईयर टू ईयर, डिपेंड ऑन डिविडेंड पॉलिसी एंड अवेलेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट. एंड इनके पास वोटिंग राइट्स होते हैं.
Companies Act 2013 permit the issue of equity share capital with differential rights as to dividend. कुछ differential rights भी होते हैं dividend को लेकर कि हाँ आपको इतना percent देंगे हर साल जो नई company होते हैं to attract for issue for subscriber to apply for share capital हो सकते हैं कुछ rights दे दें कि हाँ हर साल 1-2% dividend तो आपको देंगे तो वो differential rights हो सकते हैं otherwise ऐसा नहीं होता और शेयर कैन बी इशू फॉर कैश एंड फॉर कंसिडरेशन अदर देन कैश. तो नाउ हम इशू कैसे होते हैं उसके अकॉर्डिंग एंट्रीज कैसे होती हैं वी विल लर्न इन नेक्स्ट चैप्टर. तब तक के लिए थ्योरीज पढ़िए, कोई कन्फ्यूजन है तो यू कैन आस्क मी एंड कीप स्टडींग, बी मोटिवेटेड, बिलीव इन योर सेल्फ. थैंक यू सो मच.